And we have just started off yesterday, and only verse one only we could just discuss. और ये बाइबल का अध्ययन हमने सिर्फ कल से शुरू किया है और अब तक हमने सिर्फ वचन एक पहला कुरिन्थियों अध्याय एक वचन एक को समझा है और अध्ययन किया है. So if I believe God has chosen you to be the part of this Bible study, so this is the right time that you have entered in. You have not missed much, and I would like to just give a quick a recap of what we shared yesterday. परमेश्वर ने अगर आपको चुना है तो बहुत अच्छा समय है कि आप आए, क्योंकि आपने कुछ ज्यादा ज्यादा बातों को आपने खोया नहीं है, क्योंकि हमने ज्यादा कवर नहीं किया अभी तक. तो शुरू करने से पहले हमने जो कल सीखा वो एक बार फिर से हम लोग ताजा करेंगे. I hope you have the Bible with you in front, and we are taking from the First Corinthians chapter 1 verse 1 onwards we'll start. The first verse, it says, Paul, called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God, and Sosthenes, our brother. और पहला कुरिन्थियों का अध्याय एक वचन एक, प्रेरित पौलुस जो प्रभु यीशु मसीह में बुलाया गया है, पौलुस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से यीशु मसीह का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और बुलाया गया. आमीन. And we are talking about this. Paul is the apostle who has written maximum epistles, and each epistles, when we read, we get to know how much God has used him to help the church, perfect the church with sound knowledge and doctrine. And हम लोग देखते हैं यहाँ पे प्रेरित पौलुस, जिसने बाइबल में बहुत सारे पत्रों को लिखा है, कि किस प्रकार परमेश्वर ने प्रेरित पौलुस का इस्तेमाल किया कलीसिया को मजबूत करने के लिए, कलीसिया को सुधारने के लिए और कलीसिया को सिखाने के लिए. It was after Lord Jesus Christ went, Jesus Christ promised that he will send a helper who will help you and who will take from me and show to you. And we see that जब प्रभु यीशु मसीह गए, उन्होंने प्रतिज्ञा किया था, वादा किया था कि मेरे बाद एक सहायक आएगा, एक मददगार आएगा, पवित्र आत्मा के रूप में वो सहायक, वो मददगार हमारे पास आया है. And so through the Holy Spirit gave the light of the knowledge of the gospel and the revelation of Jesus Christ through to the apostles, and through the apostles the general believers like us, we all received the truth of the word which today we possess in our hand, which we call Bible. पवित्र आत्मा के द्वारा पवित्र आत्मा ने प्रेरित लोगों को परमेश्वर का वचन का सच्चाई का प्रकटीकरण दिया, और वो प्रेरितों के शिक्षण के द्वारा आज हम जैसे सामान्य विश्वासियों के पास वो परमेश्वर का वचन का सच्चाई का उजाला, उसका ज्योति आज हमारे पास है. All the apostles, so the Lord used the apostles to write different epistles, and collectively there are 27 books in the New Testament, and they all compiled together become new Testament. और परमेश्वर ने अपने प्रेरितों को प्रेरणा दिया लिखने के लिए, और हम देखते हैं कि उन्होंने 27 पत्र लिखे हैं, और ये 27 पत्र जो है वो नया करार का हिस्सा बन गया है अभी. So apart from 27 New Testament covenant, we have 39 books which are old covenant. So I'm just giving a brief. 27 नए पत्र जो नए करार में है उसको छोड़ के 39 पुराने पत्र है जो पुराने करार में है. The Bible consists of total 66 books, 39 from old, 27 from new. Out of the पूरे बाइबल में 66 चैप्टर्स है या पत्र है, 39 पुराने करार से, 27 नए करार से. Out of the 27 books from New Covenant, which is after Jesus Christ, the apostles wrote, we see majorly God used Apostle Paul to write many, many epistles. Major epistles were written by Apostle Paul, and rest of the epistles were written by the other apostles. So this particular First Corinthian church, First Corinthian gospel epistle was written by Apostle Paul. और नए करार में 27 किताब है जो लिखा गया है प्रभु यीशु मसीह के आने के बाद. ये 27 पत्र, ये 27 किताब में हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा किताब प्रेरित पौलुस ने लिखा हुआ है. परमेश्वर ने प्रेरित पौलुस को कलीसिया का
दर्शन दिया था और उन्हें प्रकटीकरण दिया था और उन्होंने पत्र लिखा। प्रेरित पौलुस को छोड़ के और भी बहुत सारे प्रेरित हैं जिन्होंने पत्रों को लिखा है या किताब को लिखा है नए करार में। So as we complete each books, we will be approaching all the epistles. So और अभी हम लोग पहला कोरिन्थियों का किताब का अध्ययन कर रहे हैं। पहला कोरिन्थियों का किताब अध्याय एक वचन एक का अध्ययन कर चुके हैं और जैसे हम बढ़ेंगे हम और अध्ययन करेंगे। So here the verse we talk about this Apostle Paul. In the Apostle Paul's life, there were three major missionary journey that he took place in his life, where he travels out from Jerusalem towards different places to spread the gospel in और हम different parts देखते of हैं Europe. कि प्रेरित पौलुस ने सुसमाचार बांटने के लिए तीन बड़ा यात्रा किया था। जब प्रेरित पौलुस यरूशलेम से बाहर गए और उन्होंने सुसमाचार को बांटा। And this is in the second missionary trip, which lasted for approximately 4 years or 4 years or 5 years, I think 4 years. और दूसरा सुसमाचार की यात्रा में जो करीब 4 से 5 साल का था, no 3 years, eight between AD 52 to AD 55, I think around that time. माफ कीजिए, 3 साल का जो यात्रा था। In that the major time he spent was in this particular place called Corinth. 1.5 years he stayed there. और दूसरे यात्रा में सबसे ज्यादा समय प्रेरित पौलुस ने जहां बिताया था वो था ये स्थान कोरिंथियो। So we saw yesterday how the Corinth church was born, how this और कल हमने देखा कि कोरिंथियो की कलीसिया किस प्रकार जन्म ली। It so happened as he traveled to various places and then he reaches Athens in Greece. From there, then he comes to Corinth. If you can show in the map, with black marks, Jebu. Maybe just for our brother Girish. और कल हमने देखा करके प्रेरित पौलुस जैसे यूरोप के देशों को सफर कर रहे थे, एथेंस से होते हुए वो कोरिंथ में पहुंचे, जो भाई जेबू ने अभी काले रंग से मार्क किया। तो दिस प्लेस दिस कोरिंथ वाज अ मेजर पोर्ट, यू नो बिजी पोर्ट, मेजर पोर्ट डेस्टिनेशन वेयर देयर वर लॉट्स ऑफ बिजनेस हैपनिंग। ज्यूज वर ट्रैवलिंग विद डिफरेंट प्रोडक्ट्स, ग्रीक्स एंड जेंटाइल्स, एवरीबॉडी वर दिस वाज नाइस कमर्शियल सिटी। तो कोरिंथ जो था हम लोग देखते हैं व्यापार में बहुत बड़ा शहर था। यहाँ पे बहुत काम हुआ करता था, बहुत व्यापार हुआ करता था, बहुत बड़ा पोर्ट था, यहाँ से लोग ग्रीस जाते थे। तो ये व्यापार के मामले में बहुत ही व्यस्त शहर था। And we see that it was influenced by Greece, Greek people, and some Jews over there. So there was a culture prevailing there, mostly where both Greece and the Greeks and the Jewish people who were residing there, their culture's influence was there in this particular place. और हम यहाँ पे देखते हैं कि यूनानी लोगों का संस्कृति यहाँ पर था। ग्रीक लोग जो यूनानी लोग थे यहाँ बहुत संख्या में थे और यूनानी लोगों के साथ यहूदी लोग भी यहाँ पर रहते थे और संस्कृति और उनका सारा रिवाज जो था वो यूनानी लोगों का था खास करके। But it was controlled by the Roman Empire because Romans were the one who were controlling. लेकिन ये शहर जो था वो रोम के सरकार के, रोम के साम्राज्य के नीचे था। And so we see there are two categories of people living here, and there were Jewish and Greek majorly. तो दो प्रकार के लोग ये कोरिंथ शहर में रहते थे, एक था यूनानी और दूसरे थे यहूदी लोग। There is a characteristic difference among them, which we will study later. और यूनानी और यहूदी लोगों के चरित्र में एक बहुत बड़ा फर्क है जो हम लोग बाद में सीखेंगे। Jewish people basically they seek sign, and Greek people they seek wisdom. And यहूदी लोग जो है उनको खास करके चिन्ह देखना होता है, लेकिन जो यूनानी लोग हैं वो लोग बुद्धि का खोज करते हैं। The Apostle Paul, he reaches there, and he first begins to meet, go to synagogues, various synagogues, and would meet different people and reason among them about the faith, and
he would probe and he would question, he would reason. So, and that is how he would, you know, begin to, you know, seek opportunity to preach the gospel. और यहाँ पे हम देखते हैं कि जो प्रेरित पौलुस है वहां पे यहूदियों के आराधनालय में जाता है और वहां पे वाद विवाद करता है, लोगों से सवाल पूछने लगता है, उनसे तर्क करने लगता है अलग अलग चीजों और अलग अलग बातों के बारे में. And it is so difficult, it was so difficult for preaching to Jews because Jews were seeking sign. And and here is Apostle Paul who is coming with a very simple message. यहूदियों को प्रचार करना इतना मुश्किल था क्योंकि यहूदी लोग जो है वो चिन्ह को ढूंढते थे, चिन्ह की खोज किया करते थे. और प्रेरित पौलुस यहाँ पर आया एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही सरल संदेश के साथ, प्रभु यीशु मसीह के सुसमाचार के साथ. ग्रीक्स वर सीकिंग हाईफाई नॉलेज, फिलोसॉफिकल नॉलेज, बिग नॉलेज, एंड हियर इज द अपोस्टल, पुअर अपोस्टल इज कमिंग विद अ सिंपल मैसेज ऑफ द क्रॉस. और यूनानी लोग जो थे वो लोग बुद्धि की खोज किया करते थे, उनको बड़ा बड़ा बुद्धि की बातें सुनने का, बहुत सारी अर्थशास्त्र की बातें समझने का शौक था. और यहाँ पे प्रेरित पौलुस आ रहा है एक सरल से प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार और उसका क्रूस के कार्य का संदेश को लेके. इट वॉज अ रियली चैलेंजिंग डिफिकल्ट टास्क, बट अपोस्टल पॉल हु वाज लेड बाय द स्पिरिट, ही वाज मूव्ड बाय द स्पिरिट, हु traveled, you know, journeyed across the sea and then reaches different locality by the power of the Spirit, then reaches Corinthian. There he begins to probe and start reasoning. You know, he did not yet start seeing victory till, you know, the power of the Holy Spirit, along with the brother's help, Timothy and who's that, the other brother? और यहाँ पे प्रेरित पौलुस जो है पवित्र आत्मा से भरकर वो इन सारे स्थानों में यात्रा करने लगते हैं. और हमने देखा कि वो आराधनालय में जाके वाद विवाद करने लगते हैं पवित्र आत्मा से भरकर, पवित्र आत्मा के बुद्धि के द्वारा. लेकिन वो सुसमाचार देना प्रभु यीशु मसीह प्रभु है, मसीहा है, ये तब तक घोषित नहीं करते हैं जब तक भाई तिमोथी नहीं आते हैं और उनके साथ और एक भाई नहीं आते हैं. जब भाई जमा हो जाते हैं, जब भाई मिल जाते हैं, तब हम देखते हैं कि पवित्र आत्मा उनको सामर्थ देता है कि वो प्रचार करे कि यीशु ही मसीह है. This, from this picture, we get an encouragement to see that whenever we also have to preach gospel to anybody, we just not preach like that. We just need to wait upon the Lord. We need to introduce ourselves to them. We need to become friendly with the people whom we want to preach gospel. We start reasoning. We ask questions to them about their faith. And slowly, slowly, this is how when the things become, there's a warmthness that comes, then we can, you know, introduce the true gospel to them, you know, instead of, और you know, इनसे हम सीखते हैं कि हमें ऐसे ही लोगों को सुसमाचार नहीं देना है, लेकिन हम लोगों को लोगों के साथ मिलना है, उनको समझना है, उनके विश्वास को समझना है, उनके विश्वास के बारे में प्रश्न पूछना है और फिर पवित्र आत्मा के द्वारा सुसमाचार उनको बताना है. So as he was reasoning, I'm sure that the chosen ones whom the Lord had appointed already, you know, in that particular place in Corinth, God opened their hearts to hearken to the voice of the Apostle Paul, what Paul was preaching. And this is how we see when he opens up the revelation that Jesus is the Christ, immediately the Holy Spirit grips into the hearts of all the chosen ones. And they believed. There are a series of testimonies we can see in Acts 18. Different households, they immediately give their hearts to the Lord. The households get saved. यहाँ पर हम देखते हैं परमेश्वर ने जो चुने हुए लोग हैं, परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं, वो सुसमाचार के लिए अपने हृदय को खोलते हैं. ऐसे ही बस सुसमाचार सबके लिए है, लेकिन जहाँ हमें पहचानना है परमेश्वर के चुने हुए लोग कौन है, परमेश्वर ने किसको चुना है. और हम यहाँ पे देखते हैं आगे चलकर कि जो परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं अपने हृदय को प्रभु यीशु मसीह के सुसमाचार के लिए खोलते हैं.
And out of that, we see the ruler of the synagogue, you know, gets saved. He and his entire household gets saved, you know. और यहाँ पे हम देखते हैं कि एक आराधनालय का सरदार और उसका पूरा परिवार उद्धार प्राप्त करता है, वो बच जाता है, प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास करता है। To read in Acts 18, you will come to know that. प्रेरितों का कार्य अध्याय अगर हम पढ़ेंगे तो हमको ये समझ में आएगा। When a person who was a Jew, who was the ruler of a synagogue, when he comes to know the truth, then he is no longer be able to function in the old religion which he was in. तो यहूदी एक बार उसको समझ में आ जाता है, जो आराधनालय का सरदार भी होता है यूस्तुस, अगर एक बार उसे समझ में आ जाता है प्रभु यीशु मसीह का कार्य, प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार, फिर वो अपने पुराने धर्म में नहीं रह पाता। Immediately he loses his job, he gives up everything because of the faith, because he cannot go follow both Christianity and Jewish religion together. So then he could no longer be the ruler of the synagogue. Then another ruler rises up, and that brother's name is synagogue. Sustenus. So हम देखते हैं करके यूस्तुस जो आराधनालय का सरदार था वो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास करने लगता है, और एक बार जब वो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास करता है, वो जो यहूदी था धर्म से, वो अपना धर्म को आगे नहीं लेके जा पाया, और वो अपना जो स्थान है वहां से वो स्थान को दे देता है और छोड़ देता है अपना स्थान। और उसके बाद हम देखते हैं कि और एक भाई सोंतेनस जो है वो आराधनालय का सरदार बनता है। And Paul and everybody are now in full fire witnessing the truth, and the Jewish people are now little begin to get mad, and even Greeks who were there were believing in Jewish things, they were also getting mad. What is this happening? और यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रेरित पौलुस जो है वो सुसमाचार को प्रचार करने लग जाते हैं, प्रभु यीशु मसीह की गवाही देने लग जाते हैं, तो जो यहूदी लोग थे उस शहर में, उस जगह में, वो क्रोधित हो जाते हैं, वो नाराज हो जाते हैं कि ये लोग हमारे अनुसार प्रचार नहीं कर रहे हैं, और यहूदी जो यूनानी लोग थे, जो ग्रीक लोग थे, वो भी प्रेरित पौलुस के सुसमाचार सुनकर विश्वास करने लगते हैं। The plan, and then the what happens is then these people plan a plot to trap Paul, and so that somehow catch hold of him and bring him before the Roman governor to Galileo to punish him and to. और ये लोग प्रेरित पौलुस को पकड़ते हैं, उसके विरोध में वो लोग योजना बनाते हैं, वो सोचते हैं कि वहां का जो मुखिया है गलीलियो, उसके पास पौलुस को लेके जाया गया है ताकि वो पौलुस को सजा दे। We can read that verse 12. Can we read verse 12? हम लोग वचन 12 को पढ़ेंगे। जब गलीलियो अकाया देश का हाकिम था, तो यहूदी लोग एका करके पौलुस पर चढ़ आए और उसे न्याय आसन के सामने लाकर कहने लगे कि ये लोगों को समझाता है कि परमेश्वर की उपासना ऐसे रीति से करे जो व्यवस्था के विपरीत है। And then we see that this Roman governor, he doesn't do anything about it, since it was a subject of some related to Jewish law. He said that I will not entertain such things. और हम यहाँ पे देखते हैं जो हाकिम गलीलियो था वो प्रेरित पौलुस के खिलाफ कोई भी प्रेरित पौलुस को दोष नहीं लगाता है या कोई आरोप नहीं लगाता है, क्योंकि ये बात जो थी वो उनके यहूदियों के व्यवस्था के बारे में थी, तो उससे वो कहता है करके मैं इस व्यवस्था को नहीं समझता हूँ, इसीलिए मैं प्रेरित पौलुस के ऊपर कोई भी किसी भी प्रकार का आरोप नहीं लगाऊंगा। And when he was questioned, when Apostle Paul was about to open his mouth, Galileo said to the Jews, if it were a matter of wrongdoing or a wrong or wicked crimes, O Jews, there would be a reason why I should bear with you. But if it is a question of words and names and your own law, look it to yourself, for I do not want to be a judge of such matters. And he drove them from the judgment seat. He drove the Jewish people and the Greek people who came there with accusation against Paul, they drove him away. They drove them away. गलीलियो ने यहूदियों से कहा, हे यहूदियों, यदि ये कुछ अन्याय
और दुष्टता की बात होती तो उचित था कि मैं तुम्हारी सुनता, परंतु यदि ये वाद विवाद शब्दों और नामों और तुम्हारे यहाँ की व्यवस्था के विषय में है तो तुम ही जानो, क्योंकि मैं इनकी इन बातों का न्यायी बनना नहीं चाहता। और उसने उन्हें न्याय आसन के सामने से निकलवा दिया। No, it was not possible now for Jewish people to attack the rabbi or to attack the synagogue, ruler of the synagogue, because ruler of the synagogue, Sosthenes, was at that time, and he could have actually supported the Jewish people succeeding with the purpose of persecuting Paul. But here we see Sosthenes doesn't do that. Because Sosthenes was touched by the Lord, he was there when Paul was reasoning with the various people in the synagogue. And the Lord, since he was chosen one already by the Lord, God had opened his heart to hearken to the voice of the Holy Spirit, which Lord was speaking through Paul. And we see that here Sosthenes doesn't do anything to harm Paul. When Jewish people came to know, they hired these Greek people and beat up this useless and worthless Sosthenes, according to यहाँ पर हम देखते हैं कि जब यहूदी लोग जो है जो चाहते थे कि पौलुस के ऊपर किसी प्रकार का न्याय हो, उस वक्त आराधनालय का जो सरदार सोस्थिनस था उनका साथ नहीं देता। अगर सोस्थिनस ने उनका साथ दिया रहता तो गलीलियो जो है वो पौलुस को किसी ना किसी प्रकार का सजा दे देता। लेकिन क्योंकि सोस्थिनस ने प्रभु पौलुस के द्वारा सुसमाचार को सुना था, उसके वाद विवाद को सुना था, और वो सुसमाचार सुन के वो सुसमाचार पर विश्वास करने लगा था, इस कारण जो सोस्थिनस जो है वो यहूदियों का साथ नहीं देता है जब यहूदी लोग पौलुस के ऊपर आरोप लगाते हैं। और इस कारण यहूदी लोग सोस्थिनस जो सरदार है आराधनालय का, उससे बहुत नाराज हो जाते हैं कि उन्होंने सोस्थिनस ने उनका साथ नहीं दिया पौलुस के खिलाफ, पौलुस के विरुद्ध में। We come to know all this when we read verse 17, which is very clear. और हमें ये सब बात समझ में आता है जब हम लोग वचन 7 वर्स 7 17 हम लोग वचन 17 पढ़ते हैं, तब सब लोगों ने आराधनालय के सरदार सोस्थिनस को पकड़ के न्याय आसन के सामने मारा, परंतु गलीलियो ने इन बातों की कुछ भी चिंता नहीं की। And this is how we see the how with so much of great testimony of Christ was formed in among the believers who received the gospel. This is how the Corinthian church was formed with such. और हम देखते हैं कि इस प्रकार कुरिन्थियों की कलीसिया स्थापित हुआ था कि कितने यत्न के द्वारा, कितने चुनौतियों के द्वारा यहूदी कुरिन्थी लोगों ने परमेश्वर के ऊपर विश्वास किया और कुरिन्थियों कलीसिया का जन्म हुआ। It was not easy for a Jewish household or Jewish family to reject the society, to reject their people, and follow the faith of Jesus Christ. It was so. It is like a Muslim, after he receives gospel, he has to go against his community people, against his family, if he wants to believe and follow Christ. It is same situation over here. And Paul, praises Corinthian church for the testimony of Christ, how it was formed in them in the beginning when they received the gospel. This is the Corinthian church. Yehudi log jo Corinthio mein rehte the, unke liye aasan nahi tha Prabhu Yeshu Masih pe vishwas karna, unke liye aasan nahi tha Prabhu Yeshu Masih ka susamachar ko swikar karna, Prabhu Yeshu Masih ko swikar karna unke liye apna samaj aur apne dharm ke viruddh jane ke barabar tha, unka samajik roop se bahishkar ho jata tha agar unhone Prabhu Yeshu Masih ko grahan kiya. Itne ye agar aaj ke tareekh mein agar hum dekhte ek muslim vyakti Prabhu Yeshu Masih ko swikar kare aur uska peecha karna chahe to jis prakar se uska बहिष्कार होता है उसके धर्म में, उसी प्रकार यहूदी लोग जो कुरिन्थियों में रहते थे प्रभु यीशु मसीह में अगर विश्वास करे तो पूरी तरह से उनके धर्म के यहूदी लोग उन्हें बहिष्कार कर रहे थे और उनको अपने सामाजिक रूप से कीमत चुकाना पड़ता था प्रभु यीशु मसीह का पीछा करने के लिए। Even the ruler of the synagogue would be beaten up. What about the normal people, normal Jews? Just think about it.
अगर आराधनालय का सरदार सोस्टिनस को मारा गया क्योंकि वो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास कर रहा था और यहूदी लोगों को साथ नहीं दे रहा था, तो सोचो सामान्य यहूदी व्यक्ति जो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास कर रहा था उसका क्या हालत होगा। Even may not even started declaring his faith, but definitely they must have come to know he is also believing. That is why he did not support. और शायद सोस्थिनस अपना विश्वास का घोषणा भी नहीं किया होगा, लेकिन वो लोग समझ गए होंगे कि सोस्थिनस भी विश्वास करता है क्योंकि उन्होंने पौलुस के विरोध में सोस्थिनस ने उनका साथ नहीं दिया था। So in this way, when they heard the gospel of the Messiah, how he was punished, how he was crucified, and the message of the cross, when they heard, they were cut to their hearts. They did not retaliate. Our Messiah did not retaliate, against anyone. When he was beaten up, he took up the beating. And this testimony of such a humble, pious Lord is what was we see confirmed among them. The testimony of Christ Jesus, such a Jesus Christ, lowly suffering Jesus Christ, was confirmed in Corinthian church. और हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह जो इतने सारे तकलीफों, इतने सारे यत्न के द्वारा गुजरे, प्रभु यीशु मसीह जिन्होंने अपने आप को नम्र किया, वो नम्र व्यक्ति का सुसमाचार ये कोरिन्थी लोग जो अपना रहे थे, स्वीकार कर रहे थे, तो वो भी बहुत सारे यत्न, तकलीफ, परेशानी, चुनौतियों के द्वारा गुजरे, वो भी बहुत सारे तकलीफों के द्वारा गुजरे, और प्रभु ने पूरे नम्रता के साथ फिर भी उन्होंने प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार किया और उसके पीछा करते रहे। So when we come back to the first Corinthians, our reading, 1:1, तो हम लोग जब वापस आते हैं कुरिन्थियों की किताब में, पहला कुरिन्थियों का अध्याय 1:1, Now Paul mentions the name of our brother Sosthenes there. Such was the influence of that brother. We see he became a major person of support for Paul in Corinth church. और हम यहाँ पे देखते हैं भाई सोस्थिनस का नाम भी लिखा गया है, क्योंकि भाई सोस्थिनस पौलुस की मदद कर रहा था, प्रेरित पौलुस की मदद कर रहा था अभी कुरिन्थियों के कलीसिया की स्थापना में और उसके उसे बढ़ाने में। I'm just mentioning, joyful to see that the name of Sosthenes is mentioned in the Bible. How in the heaven, how much great he is considered, just because he stood for the faith, he took beating, and the Lord recognizes them. और हम मैं इतना खुश हूँ कि भाई सोस्थिनस का नाम यहाँ पे लिखा गया है, कि भाई सोस्थिनस का नाम बाइबल में आ गया। सोचो कितना ज्यादा स्वर्ग में उन्होंने प्राप्त किया होगा, कितना बड़े स्थान में उनको मिला होगा स्वर्ग में, क्योंकि वो प्रभु यीशु मसीह के लिए खड़े रहे, प्रभु यीशु मसीह के लिए मार खाने के लिए भी वो तैयार हो गए। And regarding this testimony of Jesus Christ being confirmed in Corinth, Paul praises and thanks them. If you read verse 4-7, it will be very clear how he praises the Corinthian church. I thank God. अगर हम लोग वचन 4-7 तक पढ़ेंगे, तो हम देखते हैं प्रेरित पौलुस जो है वो कोरिन्थियों की कलीसिया का तारीफ करता है। हमें समझ में आएगा कि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह कोरिन्थियों की कलीसिया को किस प्रकार देख रहा है। Though we are studying on, though we are hanging on verse 1, it is sometimes important, it becomes important to go so 4-5 scriptures ahead also to understand our subject properly. So, अभी भी हम पहला वचन का ही अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन कभी कभी अच्छा होता है कि हम लोग आगे जाए, 4-5 वचन और आगे जाए, ताकि हम लोग ये जो वचन पढ़ रहे हैं अभी, उस वचन को और अच्छे प्रकार से और सही रूप से समझ सके। What does Paul thank? I thank my God always concerning you for the grace of God which was given to you by Christ Jesus, that you were enriched in everything by him, in all utterance and all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you. See how much he praises and reminds them about their beginning of the faith, how Corinthian people started. मैं तुम्हारे विषय में अपने परमेश्वर का धन्यवाद सदा करता हूँ, इसलिए कि परमेश्वर का ये अनुग्रह तुम पर मसीह यीशु में हुआ कि उसमें होकर तुम हर बात से, अर्थात सारे वचन और सारे ज्ञान में धनी किए गए,
कि मसीह के गवाही तुम में पक्की निकली। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि किस प्रकार प्रेरित पौलुस जो है वो कुरिन्थियों कलीसिया की तारीफ करता है। Praise the Lord. Praise the Lord. So I would stop here. I would take a break here and then let other. Now this is how just a brief I am given up to begin with today's message. So we can carry on. Let other brothers also who would like to talk. I give them chance. Just. और यहाँ पे मैं रुकना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि दूसरे भाई भी जो उनको परमेश्वर ने प्रकट किया है, जो परमेश्वर ने उनको बताया है, वो अपनी बातों को बांटे। Brothers, please consider the time and please share. भाइयों प्लीज कृपया करके समय को समझे और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बांटे। Praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो। Just one enjoyment I want to share. और एक आनंद की बात मैं आप लोगों के साथ बांटना चाहता हूँ। Yesterday we learned about many things as Jayesh brother pointed out now. और कल हमने बहुत सारी बातों को सीखा जैसे भाई जयेश ने अभी भी हमारे साथ बांटा है। Coming back to First Corinthians verse 1. Before coming to that, just wanna read 2 Peter chapter 1 verse 20. और पहला कुरिन्थियों अध्याय एक का वचन एक पढ़ने से पहले हम लोग पहला पत्रस 1 verse 20 second Peter अध्याय एक वचन 20 पढ़ेंगे। Second Peter 1 verse 20. Sorry, दूसरा पत्रस अध्याय एक वचन 20। Knowing this first, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation, for the prophecy came not in old days by the will of men, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost, Holy Spirit. पर पहले ये जान लो कि पवित्र शास्त्र का कि कोई भी वो भविष्यवाणी किसी के अपने ही विचारधाराओं के आधार पर पूर्ण नहीं होती, क्योंकि कोई भी भविष्यवाणी मनुष्य की इच्छा से कभी नहीं हुई, पर भक्त जन पवित्र आत्मा के द्वारा उबारे जाकर परमेश्वर की ओर से बोलते थे। Yeah, just as we heard before that Paul was moved by the Holy Spirit to go to Corinth, preach the gospel there. And after हम देखते हैं कि यहाँ पे प्रेरित पौलुस को पर पवित्र आत्मा प्रोत्साहित करता है कि वो कोरिन्थियों में के शहर में जाए और वहां पे परमेश्वर का सुसमाचार प्रचार करे। And now he is writing to the church in Corinth. और अभी प्रेरित पौलुस जो है वो कोरिन्थियों की कलीसिया जो वहां पे स्थापित हो गई है उसको पत्र लिख रहा है। Yeah. One verse one, Paul called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God and Sosthenes our brother. और वचन अध्याय एक का वचन एक, पौलुस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से यीशु मसीह का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और बाय सोस्थिनेस की ओर से। या नाउ पॉल इज एड्रेसिंग हिमसेल्फ एज वी हर्ड बिफोर दैट ही इज एन अपोस्टल, ही इज कॉल्ड टू बी एन अपोस्टल बाय जीसस क्राइस्ट। और प्रेरित पौलुस जो है अपने आप का परिचय देता है यहाँ पे, जो हमने सीखा भी कि प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित होने के लिए बुलाया गया। And he is having a fellowship with Sosthenes. और वो by Sosthenes के साथ संगति कर रहा है। And while he is writing, we know that all scriptures are moved by the Holy Spirit. और ये जैसे हम पढ़ते तो हम जानते हैं कि सारा वचन जो है वो पवित्र आत्मा के प्रेरणा के द्वारा लिखा गया है। Yeah, when I heard yesterday's meeting when brother spoke, I remembered when I used to read this verse. I just read it and go ahead. और जब कल भाई ये वचन को प्रचार कर रहे थे, मुझे समझ में आ रहा था कि जब भी मैंने ये वचन को आज तक पढ़ा है, मैंने सिर्फ उसको पढ़ा है और आगे बढ़ गया हूँ मैं। Yeah, even the second was we just read and go on ahead.
और वचन दो भी हमसे पढ़ते हैं और आगे बढ़ जाते हैं. But because of brothers sharing, because of each and every brothers when they share, they are moved by the Holy Spirit that we might understand. लेकिन जैसे भाई यहाँ पे पढ़ते हैं और जो भाई हम लोगों को समझा रहे हैं तो हम लोगों को समझ में आता है कि पवित्र आत्मा के द्वारा ये वचन का गहराई क्या है. Yeah, yeah. The, verse 2, if we read, we can see our standing, our calling. First, Paul is saying that I am called to be an apostle by Jesus Christ. And verse 2, he is addressing the church. What is the believers are called into? और यहाँ पे वचन दो में हम देखते हैं कि हमारी बुलाहट क्या है, कलीसिया की बुलाहट क्या है. वचन एक में प्रेरित पौलुस बोलता है कि यीशु मसीह का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया है. यहाँ पे प्रेरित पौलुस अपनी बुलाहट के बारे में बात कर रहा है. लेकिन वचन दो में हम विश्वासी लोग, हम जो कलीसिया है, उसकी बुलाहट क्या है वो प्रेरित पौलुस समझा रहा है. When he was pointing, he knows that the church is in is not in good condition, because if we further read further chapters, if we read, he is pointing out that such cases we don't even see in Gentiles, such bad condition it is. और हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि प्रेरित पौलुस को पता था कि ये कलीसिया के अंदर बहुत सारी समस्या है. अगर हम लोग आगे पढ़ेंगे तो हम लोगों को हम देखते हैं प्रेरित पौलुस कुरिन्थियों कलीसिया को डांटता है और कहता है कि ये सारी बातें आपको अन्य जाति के लोगों में भी नहीं मिलेगा. मतलब कि इतनी गंदगी, इतनी सारी बातें, इतनी सारी गड़बड़ी और बुराई इस कलीसिया में थी. बट बिफोर एड्रेसिंग ऑल दैट, बिफोर सेइंग ऑल दैट, as Jayesh brother pointed out, that he is thanking God on their behalf. If we read that they are called to be saints, they are sanctified in Jesus Christ, they are लेकिन यहाँ पे वो पहले प्रभु यीशु प्रेरित पौलुस जो है, जैसे भाई जयेश ने भी कहा कि वो बोल रहा है कि कुरिन्थी कलीसिया है क्या जो प्रभु यीशु मसीह के नाम में पवित्र किए गए हैं, जो पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं. और परमेश्वर को प्रेरित पौलुस धन्यवाद देता है कुरिन्थियों कलीसिया के लिए. या इफ वी सी वी आर नॉट मच हायर, वी आर नॉट मच बेटर देन द द अगर हम लोग देखेंगे तो हमारा जो हालत है, हमारा जो स्थान है, वो कुरिन्थियों की कलीसिया से कुछ अच्छा नहीं है. But still, in the sight of Lord, when the Holy Spirit is moving Paul, he is calling us saints. लेकिन प्रभु के नजरिए से, परमेश्वर के नजरिए से, जब पवित्र आत्मा पौलुस को प्रेरणा देता है, तो वो हमें कलीसिया को, कुरिन्थियों की कलीसिया को संत कहके परिचित करता है, या संत कहके पुलाता है. Yeah, beloved brothers, yesterday or day before yesterday, even if we are not living up to the Lord, or if we are not living according to what the Lord wants us to be, but our calling is of the saints. और मेरे भाइयों और बहनों, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर हम लोग कल तक भी परमेश्वर की इच्छा में, जो परमेश्वर हमसे चाहता था, उस प्रकार नहीं जीते थे, तो भी हमारी जो बुलाहट है परमेश्वर में, वो है कि हमें संत होने के लिए बुलाया गया है. It's not that because we are called saints, or it is not that because we are sanctified in Jesus Christ, we should live as we want. और क्योंकि हम परमेश्वर में, प्रभु यीशु में पवित्र किए गए, इसके लिए हम ऐसे नहीं जीते. No, if we are called saints, that doesn't give approval to our wrongdoings, or in the future, if we think that yes, I am saved, I can live as I want. और अगर हम ऐसा सोचते हैं कि मैं अभी बच चुका हूँ और प्रभु ने मुझे बचा लिया है, इसीलिए भविष्य में मैं पाप कर सकता हूँ या अपने मर्जी से जी सकता हूँ. It's not something that Lord has given a pass for, but Lord loves us. He called us to be saints, even if we are not up to that standards, but because of the, it is not our work that we became saints. It is written there
those were sanctified in Jesus Christ. और शायद हम लोग प्रभु यीशु मसीह शायद नहीं हम लोग प्रभु यीशु मसीह के स्तर में नहीं जीते होंगे तो भी प्रभु यीशु मसीह यहाँ पे लिखा गया है हमारी जो बुलाहट है वो संत होने का है और हम क्यों संत है क्योंकि प्रभु यीशु मसीह में प्रभु यीशु मसीह ने हम लोगों को पवित्र किया है. Yeah, that's the thing. When yesterday brothers were speaking, I was encouraged by them that even while reading a small verse like this, many brothers can encourage us and enlighten us. So, encouraging other brothers to speak, may Lord help us. और ये छोटा सा वचन पढ़ के भी हम जो सारे भाई लोग अपने आप को उत्साहित कर सकते हैं कि हम जो है परमेश्वर के बुलाए गए संत है. Amen. For the sake of understanding this, the letter, we need to understand the heart of the writer who is writing this letter. ये so बात was in his mind आप लोगों को समझना है जो लेखक है जिसने ये पत्र को लिखा उसका हृदय कहाँ पर है. What was in his mind when he was writing this letter? और उसके मन में क्या था जब वो ये लिख रहा था. What is the burden of the Holy Spirit that Apostle Paul was carrying when he was writing this letter? और प्रेरित पौलुस क्या बोझ था उनके हृदय में जब उन्होंने ये पत्र को लिखा. If only we also enter into the hearts and minds with the help of the Holy Spirit. अगर हम बात समझे प्रेरित पौलुस का हृदय और उसके मन को समझे. While reading the word, we will be able to understand the Holy Spirit. परमेश्वर का वचन को पढ़ते हुए, तब हम पवित्र आत्मा को समझेंगे. As I told you, it was in AD 52 the second missionary happened, and it so happened that he reached. This letter was written in AD 55 when he returned back. He came to know. He heard about the mess in the gospel in the church was taking place. This church was filled with lots of mess, which we don't see in so many varieties of mess in other churches. और हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि 92 साल में प्रेरित पौलुस ने कुरिन्थ की कलीसिया को स्थापित किया था और उसके 3 साल के बाद प्रेरित पौलुस को पता चला कि ये कलीसिया जो है वो काफी गंदगी में काफी गड़बड़ी में फैला फंसा हुआ है और तब प्रेरित पौलुस जो है वो ये पत्रों को लिखते हैं. So our attempt in this Bible study is to understand the Holy Spirit's burden as Paul writes this. So the words of Paul here, we can get to know the heart of the Lord here. So यहाँ पे हम लोग जैसे Bible का अध्ययन कर रहे हैं, हमारा बोझ यही है कि हम पवित्र आत्मा जो हमें समझाना चाहता है, जो हमें सिखाना चाहता है, या पवित्र आत्मा का बोझ क्या है? उसको हम समझे. Just a small introduction. और एक छोटा सा परिचय. We know the history of First Corinthians through when we read Acts chapter 18 verse 1 to 17. और जब हम लोग प्रेरितों का कार्य अध्याय 18 वचन 1 से 17 तक पढ़ते हैं तब हमें कुरिन्थियों के कलीसिया का पार्श्वभूमि उसका इतिहास समझ में आता है. And we know that Paul after his departure from Corinthians he still used to correspond with the saints and exercise his authority over the saints after his departure also. और हम लोग देखते हैं कि प्रेरित पौलुस जो है कुरिन्थियों कलीसिया को स्थापित करने के बाद वहां से दूसरे जगह में जाते हैं लेकिन उसके बावजूद कुरिन्थियों कलीसिया के जो संत थे उनके साथ वो लगातार टच में थे लगातार संपर्क में थे और एक दूसरे के साथ अपना अधिकार और अपना जो भी बातें थी उनके साथ उन्हें कहते रहते थे. And 2 Corinthians 12:14, when we read, we'll come to know that. और पहला कुरिन्थियों अध्याय 5:9 और दूसरा कुरिन्थियों अध्याय 12:14 को जब हम पढ़ते हैं तब हमको ये बात समझ में आती है. And when during his 3-year ministry in Ephesus. और एफिसियों में जब 3 साल तक प्रेरित पौलुस ने सेविकाई की.
that is his third missionary journey when we read in Acts chapter 9, Acts chapter 19. और जब हम पढ़ते हैं कि तीसरा सुसमाचार के यात्रा में जो हम प्रेरितों के कार्य अध्याय 19 में पढ़ते हैं, he had received disturbing reports concerning the actions that is going on between the believers in Corinth. उसे मालूम पड़ता है कि कोरिन्थ के कलीसिया के विश्वासियों का जो व्यवहार है, जो कार्य है, वो एकदम गलत है या परमेश्वर के नजर में बहुत ही दुष्ट है. So when he, after hearing the reports, he is giving a remedy to the church in Corinthians. That is a letter that he is writing that we can understand when we read 1 Corinthians chapter 5 verse 9 to 11. और जब ये सारा दुष्कर्म जो कोरिन्थी कलीसिया में हो रहा है, जब प्रेरित पौलुस को मालूम पड़ता है, तो उसका हल, उसका उत्तर क्या है, वो पहले कोरिन्थी के किताब में वो लिख के भेज रहा है. यही बात हमें पहले कोरिन्थी के अध्याय 5 जब हम पढ़ेंगे तब समझ में आता है. Yeah, 5 verse 9 to 11 when we read, he is addressing that situation. अध्याय 5 वचन 9 से 11 जब हम पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि कोरिन्थियों के कलीसिया में जो गड़बड़ी हो रहा था, जो हालात था, उसका हल जो है वो प्रेरित पौलुस दे रहा है. Then there was a delegation from church in Corinth who was sent by Chloe. She is coming and giving the report to Paul concerning the existence of division and factions that are there in the churches. और यहाँ पे सॉरी, who brought this report? Chloe, Chloe. Chloe ordered. First, तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ग्लोर जो है वो प्रेरित पौलुस के पास आते हैं और प्रेरित पौलुस को जो है पूरा ब्यौरा देते हैं कोरिन्थी के कलीसिया में किस प्रकार विभाजन है, किस प्रकार विश्वासी लोग अपने अपना गुट बना के अलग अलग हो गए हैं और अपने अपने विभाजन में रह रहे हैं. So that is the time. So when the delegation came, when Chloe came to meet Paul and when they were addressing all the situation, at that time Paul is writing this letter and he is giving all the corrections that the church in Corinthians should get. तो जब ग्लोरी जो पौलुस के पास पहुंचते हैं और वो कोरिन्थियों के कलीसिया का पूरा ब्यौरा देते हैं, वहां पे क्या क्या गंदगी हो रहा है, वहां पे क्या क्या दुष्कर्म हो रहा है, किस प्रकार का गलत काम हो रहा है, तब प्रेरित पौलुस वो सब सुनने के बाद उसका हल, उसके जवाब में उन्हें को क्या करना चाहिए और कैसे उसको सुधारा जाता है, कैसे ये परिस्थिति को बदला जाता है, वो बताने के लिए पहला कोरिन्थियों का पत्र लिखा उन्होंने. एंड पौलुस इज ही गॉट मेनी व्हाट यू से, बहुत लोग आए थे पौलुस को मिलकर कोरिन्थ कलीसिया के बारे में बोलने लगे. मेनी पीपल केम एंड दे वर टॉकिंग टू पॉल and addressing the current situation that is happening in Corinth. बहुत सारे लोग आए और प्रेरित पौलुस को बताने लगे कि कोरिन्थ के कलीसिया में असल में क्या हो रहा है. That we can read in 1 Corinthians chapter 7 verse 1 and chapter 16 verse 17. और अध्याय 7 वचन 1 और वचन अध्याय 16 वचन 11 में हम ये पढ़ सकते हैं. So after he got many resources from many saints, and when he heard all the situation that is happening in Corinthians, और जब प्रेरित पौलुस ने बहुत सारे संतों के द्वारा और बहुत सारे अलग अलग लोगों के द्वारा उन्होंने सुना कि कोरिन्थियों के कलीसिया में क्या गलत काम हो रहा है, so he immediately is calling Timothy to himself so that he can give a response letter to Corinthians. तो तुरंत वो तिमोथी को अपने पास बुला लेते हैं ताकि पौलुस जो है तिमोथी के द्वारा कोरिन्थ के कलीसिया को उसके जवाब में पत्र लिख सके. एंड टू हेल्प देम दैट दे आर गोइंग थ्रू द करंट कंडीशन, ताकि उनकी कोरिन्थ कलीसिया की मदद हो सके, ये जो परिस्थिति से वो लोग गुजर रहे हैं उसे सुधार सके. दैट वी कैन अंडरस्टैंड व्हेन वी रीड 1 कोरिन्थियंस 4:17 एंड या अध्याय 4 वचन 17 को जब हम पढ़ेंगे तब हमें ये समझ में आएगा. And 16 verse 10. और अध्याय 16 वचन 10 को हम पढ़ेंगे तब हमें समझ में आएगा. And so and then during the end of the journey when he was in Ephesus. और जब अपने यात्रा के अंत में जब प्रेरित पौलुस एफेसस में था, इफिसुस में था. That again we can read that in chapter 16 verse 8. अध्याय 16 वचन 8 में हम ये पढ़ सकते हैं. So when we looking at that timeline, we can understand that was around AD 55 or 56. और तब हमें मालूम पड़ता है
कि ये 55 या 56 साल का एडी चल रहा था यीशु मसीह के पूर्व, यीशु मसीह के बाद जब ये पत्र लिखा गया. So while he was, when he was hearing all the negative reports of the church in Corinth, तो प्रेरित पौलुस जब उन्होंने सारा नकारात्मक रिपोर्ट ब्योरा सुना कलीसिया कोरिन्थियों के बारे में, so immediately still in his mind he is loving the church. फिर भी प्रेरित पौलुस के मन में कलीसिया के लिए, कोरिन्थियों कलीसिया के लिए बहुत प्यार है. He is not leaving them, he is not forsaking them. वो उसे छोड़ता नहीं है, कलीसिया को त्यागता नहीं है. Because he knows that he is the spiritual guardian of the, like a spiritual father to them. क्योंकि प्रेरित पौलुस जानता था कि वो कुरिन्थियों कलीसिया का आत्मिक पिता है. He is telling in, when we read down the next verses, we see that should I come with a stick to you to correct you? That is the language that he is using, because he sees himself as a father and Corinthians as his children. और आगे हम लोग पढ़ेंगे तो वहां पे हम देखते हैं कि जो प्रेरित पौलुस है वो कलीसिया को, कोरिन्थियों कलीसिया को डांटता है और कहता है क्या तुम चाहते हो कि मैं छड़ी लेके आऊं और तुमको सुधारूं. ये यहाँ पे हम लोग एक पिता और संतान का रिश्ता देखते हैं जो प्रेरित पौलुस और कोरिन्थियों कलीसिया के बीच में था. Yeah, so during all this situation, that is how Paul is addressing to the church in Corinth, as telling that you are sanctified in Christ Jesus. और ये सारे परिस्थिति में प्रेरित पौलुस जो है वो कुरिन्थियों कलीसिया को कहता है कि तुम प्रभु यीशु मसीह में पवित्र किए गए हैं. Yeah, actually in Hindi when we read the word, translate the word sanctified, it is actually set apart people. और जब यहाँ पे हिंदी में जब हम लोग पवित्र ये शब्द को पढ़ते हैं तो उसका अर्थ है वो लोग जिन्हें अलग किया गया है. हाँ, and then who are called to be saints. और फिर वो लोग जिन्हें पवित्र होने के लिए बुलाया गया है. Yeah, so these are when we read in Hindi, both the words is a single word is used to address the saints, but actually it is who are separated people and who are holy saints. और हिंदी में दोनों में एक ही शब्द इस्तेमाल किया गया है, पवित्र, जो यीशु मसीह में पवित्र किए गए और पवित्र होने के लिए बुलाए गए. लेकिन उसका दो अर्थ है, जो यीशु मसीह में अलग किए गए हैं और प्रभु यीशु मसीह में पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं. तो पॉल इज अंडरस्टैंडिंग द सिचुएशन बिकॉज ही नोज दैट ही हिमसेल्फ इज एन अपोस्टल बिकॉज ही इज सेंट बाय जीसस क्राइस्ट बिकॉज ही नोज दैट आई एम सेट अपार्ट बाय गॉड टू सर्व द चर्चेस. और यहाँ पे प्रेरित पौलुस स्वयं जानता है कि उसे परमेश्वर ने अलग किया है, परमेश्वर ने उसको बुलाया है कलीसिया की सेविकाई करने के लिए, कलीसिया की सेवा करने के लिए. एंड ही इज द सेंट वन, दैट इज व्हाई दैट इज द मीनिंग इज अपोस्टल. और वो एक भेजा हुआ व्यक्ति है या भेजा हुआ सेवक है, वही उसी का अर्थ है प्रेरित. So he knows, and he knows, and when we read in Titus and Timothy, we know that his condition, what he is telling, that I am a blasphemer, I was against the church, but still, and in 1 Corinthians chapter 15 says that I am the least among all the apostles. और हम लोग तीतुस का किताब पढ़ते हैं तब देखते हैं कि प्रेरित पौलुस और पहला कुरिन्थियों 15 में भी देखते हैं कि मैं कलीसिया के विरुद्ध था, तो भी वो 15 में कहता है कि मैं तुम में से सबसे छोटा हूँ, मैं तुम में से सबसे कम हूँ. Yeah, so that is the level that he is going, and he is coming to that level with the saints, and he is coming and feeding them and correcting them and encouraging them. तो प्रेरित पौलुस जो है वो इस स्तर तक आया, इतना अपने आप को नम्र बना लिया, अपने आप को इतने नीचे स्थान में लेकर आ गया ताकि वो कुरिन्थियों की कलीसिया को प्रोत्साहित कर सके, उनको उत्साहित कर सके और परमेश्वर में फिर से वापस सुधार कर लेकर आए. So that is the connection of how verse 1 he is understanding. When he is writing verse 1, he is seeing into himself so that he should not be angry at others, because he knows what is his condition is. That is why he can write in verse 2 that you are called out saints. और वचन एक में हम देखते हैं कि प्रेरित पौलुस पहले कहता है कि मैं प्रभु यीशु मसीह में बुलाया गया हूँ, और वो ये बात को समझता है कि प्रभु यीशु मसीह में उसे अलग किया गया है, इसीलिए वो नाराज नहीं होता है, कुरिन्थियों कलीसिया के ऊपर गुस्सा नहीं करता है. लेकिन वचन दो में वो कहता है कि तुम प्रभु यीशु मसीह में पवित्र होने के लिए बुलाए गए हो. सो थ्रू दिस वर्स 1 एंड वर्स 2 होप वी अंडरस्टैंड दैट व्हेनेवर वी शुड ऑलवेज हैव द सेम attitude towards our fellow brothers as well.
और ये वचन एक और वचन दो के अध्ययन के द्वारा हम समझ सकते हैं कि यही यही प्रतिज्ञा यही हम भी हमारे भाइयों के साथ यही रवैया को रखना है, हमें अपने भाइयों के साथ इसी प्रकार देखना है, इसी प्रकार का दृष्टिकोण रखना है। मे वी ऑल हैव द पेशेंस एंड एंड्योरेंस व्हेन वी फेस ब्रदर्स हु आर एक्चुअली हिंड्रेंस टू अदर्स। और हम जब भाइयों से मिलते हैं जो दूसरे भाइयों के लिए रुकावट खड़ा करते हैं, हमारे अंदर भी प्रेरित पौलुस के तरह ही धीरज और हमारे अंदर ही वो धीरज और नम्रता रहे। आमेन। आमेन। जेबू, कैन यू जस्ट ट्रांसलेट इन इंग्लिश? आई विल कंटिन्यू इन हिंदी ओनली। ओके ओके या वचन दो को अगर हम लोग फिर से पढ़ते हैं, पहला कुरंथियो अध्याय एक वचन दो को, एंड व्हेन वी रीड वर्स टू, परमेश्वर की उस कलीसिया के नाम जो कुरंथियोस में है, अर्थात उनके नाम जो मसीह यीशु में पवित्र किए गए और पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं, और उन सब के नाम भी जो हर जगह हमारे और अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। Unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified, that is set apart in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place is called upon the name of Lord Jesus, of Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. और यहाँ पे हम लोग अगर देखते हैं तो ये जो पत्र है सिर्फ कुरिन्थियस कलीसिया के लिए नहीं लिखा गया है, लेकिन हर एक उन सब के नाम भी जो हर जगह हमारे और अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। Amen, amen. So while we are reading this this chapter, this book, we need to understand that this is not only limited to the church in Corinth, to the saints that are in Corinth, but also to all the saints who call upon the name of the Lord in every place. तो यहाँ पे हम एक स्थानीय कलीसिया और यूनिवर्सल कलीसिया जो पूरे ब्रह्मांड में एक कलीसिया है उसको समझते हैं। Amen. So by reading this verse too, we understand that that there is a local church also and there is a universal church also. और जैसे भाई फिनी ने बहुत सुंदरता से समझाया कि यहाँ पे परमेश्वर कुरिन्थी कलीसिया को किस प्रकार देखता है, वो पहले प्रेरित पौलुस ने समझाया था। So and here we see that as brother Finney also he explained wonderfully, he is seeing the condition of how God is seeing the church in Corinth. तो परमेश्वर यहाँ पे पूरे ब्रह्मांड का यूनिवर्सल चर्च को देख रहा है और वो देखता है कि जो यूनिवर्सल चर्च जो यीशु मसीह में पवित्र किया गया है, पवित्र होने के लिए बुलाया गया है, और ये यूनिवर्सल चर्च करता क्या है, वो अपने स्थानीय कलीसिया में जाके मिलता है और स्थानीय कलीसिया में संगति करता है। So what God is exactly doing, he's talking about the universal church, this universal church who are sanctified in Christ Jesus, that is set apart in Christ Jesus, and these are who are called to be saints. These are the qualities of the universal church. So how we understand about the universal church is that when we go to a local church and we see how these people are calling on the name of the Lord. और यहाँ पे हम देखते हैं कि और उन सब के नाम जो हर जगह हमारे और प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। And we see that all the saints that are in every places who call upon the name of Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. तो हमारे बीच में कॉमननेस क्या, हमारे बीच में सामान्य बात क्या, मेरे में, जेबू में, हम सब लोगों के बीच में सामान्य बात क्या है, वो ये है कि हम अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। Amen. So what is the common factor that is there among all the brothers, especially me, Jebu, and all the other saints? What is the commonness is that we all call upon the name of the Lord, the same Lord, the same one Lord, and we pray to one Lord, that is Jesus Christ. और हमें संत होने के लिए बुलाया गया है, प्रभु यीशु मसीह में पवित्र किया गया है और पवित्र होने के लिए बुलाया गया है, लेकिन इसका गुण क्या है, मैं कैसे हम पहचानेंगे ये कौन है, ये वो लोग है जो अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। And we are called to be saints and we are set apart and sanctified in Jesus Christ, but how do we identify them who are called to be saints and who are sanctified? We can identify them by when those people who call and pray on the name of Lord Jesus Christ. प्रभु यीशु मसीह के नाम को बुलाना, प्रार्थना करना, उसका अर्थ क्या है? What does it mean to call upon the name of Jesus Christ our Lord and pray to him? प्रभु यीशु मसीह पे जो विश्वास करते हैं,
प्रभु यीशु मसीह के क्रूस के कार्य में, प्रभु यीशु मसीह के मृत्यु, प्रभु यीशु मसीह का गाड़ा जाना, प्रभु यीशु मसीह का पुनरुत्थान, प्रभु यीशु मसीह का स्वर्ग में उठाया जाना और विश्वास करना कि आज प्रभु यीशु मसीह अपने पिता के दाहिने ओर में बैठा हुआ है स्वर्ग में, ये वो लोग हैं जो प्रभु यीशु मसीह के नाम में बुलाते हैं। So when people who call upon the name of the Lord Jesus Christ, we need to understand that what is the the peculiarity of these people. These are those people who believe that Jesus Christ, he became a man, he came into this world, he suffered, he died, he was buried, he was resurrected, and he was ascended, and today he is there sitting at the right hand of God, and he is mediating for us. All these things, the people who believe all these things are the real saints who are called to be saints, and that is why they call on the name of Jesus Christ. और आज मैं सारे संतों को, सारे भाइयों बहनों को उत्साहित करना चाहूंगा कि ये खास मिस कोई भी प्रभु यीशु मसीह के नाम को बुला नहीं सकता। And today I just want to encourage all the saints to remind you that not anybody can call on the name of the Lord. ये खास अनुग्रह कलीसिया को दिया गया है, आपको और मुझको दिया गया है कि हम प्रभु यीशु मसीह के नाम को बुला सकते हैं। Amen. But this is a special blessing that is given to all the sanctified saints and who are called to be saints, so that only they have the right and authority to call Lord Jesus Christ. एक सामान्य अनुग्रह है जो पूरे संसार के ऊपर है। There is one common grace that is there upon, which is upon the entire earth. हर सुबह सूरज आता है, अपने ऋतु के अनुसार बारिश होती है, अपने ऋतु के अनुसार सब फल आते हैं और सारे संसार को उसका फायदा होता है या उसका लाभ प्राप्त होता है। What does it mean that there is a common grace upon the earth? That means what? Every day the sun rises, every day the rays of the sun, when it fall upon the earth, if the earth is getting fruitful, and then there is seasons of rain, there are seasons of cold. This is known as common grace, which is beneficial to all the people. Which is beneficial to all the humankind. लेकिन ये एक खास अनुग्रह है जो सिर्फ हमें दिया गया है, सिर्फ आपको और मुझे दिया गया है कि हम प्रभु यीशु मसीह के नाम को बुलाए। But when it comes to the matter of calling on the name of the Lord, that is a special grace which is given only to the saints that are sanctified. जो प्रभु यीशु मसीह के मृत्यु पे, प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान में, प्रभु यीशु मसीह के स्वर्गारोहण में विश्वास करे। So that those people who believe in the death of Jesus Christ, who believe in the resurrection, and who believe in the ascension of Jesus Christ. और हर दिन प्रभु यीशु मसीह के तरह और ज़्यादा बनते जाए। And every day they are becoming closer and closer like Jesus Christ, similar to him. और में से कई लोग अपने आप को इतना सामान्य समझते हैं, उनको लगता है कि हम तो किसी काम के नहीं, हम तो किसी लायक नहीं, हम में तो कुछ भी अच्छी बात नहीं, हम तो कुछ भी नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे लोग अपने आप को इनसिग्निफिकेंट समझते हैं। And we see in the world that many people who are insignificant, that means they doesn't think that they are very special, they are just normal people or very lowly people. लेकिन ये सच है कि हम लोग किसी काम के नहीं, हम लोग किसी लायक नहीं। It is true that we are useless people and we are of no use to anybody. लेकिन आज प्रभु यीशु मसीह ने हमें खास अनुग्रह दिया है। But today God has actually, he has gracefully blessed us. और खास अनुग्रह के द्वारा आज हम लोग सामान्य से खास लोग बन गए हैं। And because of this special grace which God has poured upon us, from we who are from common people, now we are graceful and special people in the Lord. और ये खास लोगों का चिन्ह क्या है? ये खास लोगों का गुण क्या है? And what is the speciality or what is the character of these special people? ये खास लोग अपने प्रभु यीशु मसीह का नाम को बुलाते हैं। Amen. These special people, they call upon the name of the Lord. हमें बुलाया गया है कि हम प्रभु यीशु मसीह का नाम को बुलाए। Dear saints, we are called so that we can call upon the name of the Lord. हमें खास अनुग्रह दिया गया है कि हम प्रभु यीशु मसीह का नाम को बुलाए। Dear saints, we have received special grace so that we could call upon the name of Jesus Christ our Lord. और हमारे अंदर यही खास बात है कि हम प्रभु यीशु मसीह के नाम को बुलाते हैं। And that is the speciality that we have because we call upon the name of the Lord.
तो मैं अब सारे भाइयों को प्रोत्साहित करना चाहता हूँ कि परमेश्वर ने हम लोगों को यूनिवर्सल चर्च में बुलाया है और यूनिवर्सल चर्च में प्रभु यीशु मसीह में एक कर दिया है, जहाँ पे प्रभु यीशु मसीह हमारा सर है और हम प्रभु यीशु मसीह की देह है। Amen. So that is why I want to encourage all the saints to, so that we could understand that we are part of the universal church. Jesus Christ has joined us and made us one in the universal church where Jesus Christ is the head and we are his body and we are one in him. और आज हम प्रभु यीशु मसीह में हैं और प्रभु यीशु मसीह हमारे में है। Today we are in Christ Jesus and he is in us. और हमारी खासियत ये है कि हम प्रभु यीशु मसीह का नाम को बुलाते हैं। And the speciality is that we call upon the name of the Lord. ये इतना बड़ा सौभाग्य है, सब लोग नहीं कर सकते, सब लोग नहीं बुला सकते, लेकिन ये सौभाग्य खास अनुग्रह के द्वारा हमें दिया गया है। Today this is such an honor for us because this honor is not given to anybody, but we have been specially got the grace of God so that we could call upon the name of Jesus Christ. खास अनुग्रह के कारण आज हम लोग, हमारे अंदर तो कोई अच्छी बात है ही नहीं, हम तो निकम्मे हैं, लेकिन खास अनुग्रह के द्वारा आज प्रभु यीशु मसीह ने हमें खास बनाया है। Amen. So we are those people who are good for nothing and useless. There is nothing useful in us, but because of the special grace which God has given upon us, because of that we call upon his name and we are special people. Amen. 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 When Sanjay brother was sharing, the same thing was going on in my mind also. That is the second, the last half of it, verse 2. और जैसे भाई ने बांटा, वही बात मेरे मन में भी आ रहा था. The name of to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place, call upon the name of Jesus Christ our Lord. Both theirs and ours. और पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं और उन सब के नामों में नाम भी जो हर जगह हमारे और अपने प्रभु यीशु मसीह की नाम की प्रार्थना करते हैं। And the same thing is clarified in Romans chapter 10 verse. Actually, it is like the entire context is from like 9 to 14, but verse 12 says. For there is no difference between the Jew and the Greek, for the same Lord over all is rich unto all that call upon him. और हम लोग देखते हैं रोमियो का अध्याय 8 अध्याय 9 वचन 12 में नहीं 10 रोमन सॉरी वचन 10 में 10 का 12 में यहूदियों और यूनानियों में कुछ भेद नहीं, इसलिए कि वो सबका प्रभु है और अपने सब नाम लेने वालों के लिए उद्धार है। Because I think, I mean, Jayesh, I mean, please correct me if I'm wrong. There was this understanding among Jews that Jesus is only theirs, but then Jesus is now for everyone, and Paul also emphasized that a lot, right? पहले हमें ऐसा लगता था कि प्रभु यीशु मसीह सिर्फ यहूदियों लोगों के लिए है, लेकिन अभी हमें पता है कि प्रभु यीशु मसीह यहूदी और अन्य जाति के लोगों के लिए समान है। The Jews, like the disciples and I mean, it's just a question to Jayesh, because that is how I understand, because Paul always emphasizes on how the Lord is rich for everyone. There is no distinction, there is no difference. और ये मैं सवाल पूछ रही हूँ असल में, करके प्रेरित पौलुस जो है वो समझाता है कि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह किसी के लिए अलग नहीं है, वो सबके लिए समानता से अमीर है। In verse 24 also, In verse 24 also again about the calling, but unto them who were called both Jews and Greeks. Christ the power of God and the wisdom of God. और वचन 24 को भी अगर हम पढ़ते हैं, what is your question exactly? So my question परंतु is, हम तो परंतु जो बुलाए हुए हैं, क्या यहूदी क्या यूनानी, उनके निकट परमेश्वर का सामर्थ और परमेश्वर का ज्ञान है।
My question is, was it a little difficult for Jews to accept that Jesus is for everyone? और ये मेरा सवाल है, क्या यहूदी लोगों के लिए ये बात स्वीकार करना बहुत मुश्किल था कि प्रभु यीशु मसीह सबके लिए है? That is difficult. Even Peter faced it. और challenging for Peter also. और प्रेरित पत्रस ने भी कहा था यहूदी लोगों के लिए ये बहुत कठिन था स्वीकार करने के लिए कि प्रभु यीशु मसीह सबके लिए मारे गए, या प्रभु यीशु मसीह सबके उद्धार के लिए आए थे. For in Christ there is now no Jew, no Greek. अभी प्रभु यीशु मसीह में ना कोई यूनानी है ना कोई यहूदी है. But a new creation. लेकिन सारे के सारे नई सृष्टि है. It's all about a new entity in Christ. God is now formed. और प्रभु यीशु मसीह में हम सबको परमेश्वर ने एक नया सृष्टि बनाया है. एक नया old Adam. Old in Christ, the old Adam's generation has been totally. Totally terminated. God is now in Christ forming a new creation. और प्रभु यीशु में परमेश्वर एक नई सृष्टि बना रहा है. आदम का जो युग था वो पूरी तरह से समाप्त हो गया है और अभी प्रभु यीशु मसीह में परमेश्वर एक नई सृष्टि बना रहा है. Yes. So, while Jewish people are special people, chosen people. That is because of the covenant with the forefather with Abraham. That और यहूदी लोग खास लोग हैं, यहूदी लोग चुने हुए लोग हैं, क्योंकि उनके जो परम पिता थे अब्राहम के साथ परमेश्वर ने वाचा बांधा था. God is therefore not ashamed to call them because he is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. This is how God manifested His name to them. और परमेश्वर इसीलिए उनको बुलाने के लिए कभी शर्माता नहीं है क्योंकि अब्राहम का परमेश्वर, इसहाक का परमेश्वर और यूसुफ का परमेश्वर, इस प्रकार परमेश्वर ने अपना परिचय दिया था उनको. बट व्हाइल लॉर्ड मैनिफेस्टेड दिस नेम देयर इज अ स्पिरिचुअल डायमेंशन रेवलेशन इन इट हिडन टू ओनली द एनलाइटन्ड वंस कैन अंडरस्टैंड. Because he is the God of not only Abraham, he is God of Abraham, Isaac, and Jacob. और यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रकटीकरण है जो जिनको परमेश्वर ने जगाया है, जिनको परमेश्वर ने रोशनी दिया है, वो ही देख सकते हैं. वो प्रकटीकरण ये है कि परमेश्वर सिर्फ अब्राहम का परमेश्वर नहीं है लेकिन इसहाक और याकूब का भी परमेश्वर है. So these Muslim people, they are so proud. They challenge that your God and our God is same because we also believe in the same God which our forefather Abraham believed. So we are same gods. You know that is how they say that even. That's the wrong principle because our God is not just God of Abraham. He is God of Abraham, Isaac, and Jacob. और so that is why God of Muslim is not God of God of Jews. मुस्लिम लोग जो है वो कहते करके जो जिस परमेश्वर को तुम मानते हो उसी परमेश्वर को हम भी मानते हैं. तो तुम्हारा परमेश्वर अब्राहम का परमेश्वर है, हमारा परमेश्वर भी अब्राहम का परमेश्वर है, लेकिन हमारा जो परमेश्वर है वो अब्राहम का नहीं, अब्राहम का परमेश्वर है, ईसा का परमेश्वर है और याकूब का परमेश्वर है. इन दैट दे आर नॉट एबल टू बी वन विद द जूस. सो दैट फ्रॉम दैट वी कम टू नो कि देयर गॉड इज नॉट द सेम एज God of Abraham, Isaac, and Jacob. और ये सत्य को वो लोग स्वीकार नहीं कर पाते हैं. इससे हम समझ में आता है क्योंकि उनका परमेश्वर और हमारा परमेश्वर एक नहीं है. And so we know that promised son is not Isaac, but तो हमें इससे मालूम पड़ता है कि प्रतिज्ञा किया हुआ पुत्र इसहाक नहीं है. He was just a typology. We know that it is Christ, the promised seed. लेकिन वो तो सिर्फ परछाई था. प्रतिज्ञा का पुत्र जो है वो प्रभु यीशु मसीह है. So now, so this is for us only who, because we have been gifted by the Holy Spirit, and through the revelation of the Holy Spirit, now we understand that now those who are born of Christ, that is we who are born again, we are the special entity which is called church, and it's a new creation. There no Jew, no Greek is there. So that you let's not mix up with. The two categories of people, both are important. तो यहाँ पे हमने जिसे परमेश्वर ने ज्योति दिया है, हम ये समझते हैं कि अभी हम जो विश्वास करते हैं प्रभु यीशु मसीह में, और प्रभु यीशु मसीह विश्वास करने के द्वारा जब हमारा दोबारा जन्म हुआ है, अभी
हम एक नई सृष्टि है, अभी ना हम यहूदी है, ना यूनानी है, ना अन्य जाति के लोग है, लेकिन हम कलीसिया है और कलीसिया हम वो खास अलग किए हुए लोग है. Now, no Malayali, no Telugu, no Maharashtra, nothing. We have to see one another as a new creation in Christ. अभी ना कोई मलयाली है, ना मराठी है, ना तेलुगु है, ना कुछ है. अभी हमें एक दूसरे को एक नई सृष्टि के रूप में देखना चाहिए. So no brothers, I'm telling this right now only. No brothers who are hearing this message, whether a Bihari brother or Jharkhand brother or a Malayali brother or anybody should take offense with one another. None of them should see one another in terms of sectarianism divided, that you all are Malayali brothers, oh, you are not one with Hindi brothers. There is nothing like that. We are a new creation in Christ, which actually I wanted to take verse 2. There Paul is opening up a doctrine what church is all about. यहाँ पे हम लोग देखते हैं कोई भी मलयाली भाई हो, बिहार का भाई हो या झारखंड का भाई हो, कोई अपने आप को अलग ना करे या अपने आप को दूसरे भाइयों के बारे में बुरा ना सोचे, क्योंकि अभी हम सब नई सृष्टि है और पुरानी बातें सब बीत गई है. अभी हम सब कलीसिया बन चुके हैं प्रभु यीशु मसीह में, प्रभु यीशु मसीह की कलीसिया. बिकॉज ऑफ द लैक ऑफ मैच्योरिटी maybe it's quite possible that you know Malayali brothers may be having affection to one another, so they seem to fellowship with one another more, and the other brothers may seem you know be isolated. But we do not have right, no brothers, no other brothers, no non-Malayalis have any right to think that we are different than them. You have to see what God has called you, where God has called you, where God has put you, where who you are in Christ. ये हमारी कमजोरी है कि ऐसा होता है कई बार करके सिर्फ मलयाली लोग अपने आप में आपस में संगति करते रहते हैं और जो तेलुगु भाई है वो अलग रह जाता है अभी. लेकिन कोई भी ऐसा सोच नहीं सकता है, मलयाली हो, गैर मलयाली हो, तेलुगु हो, कोई ऐसा सोच नहीं सकता है कि हम अपने में संगति करेंगे, क्योंकि हम सब अभी नई सृष्टि हो चुके हैं और हमारी सारी पुरानी रीति रिवाज, पुरानी बातें, पुराना रेस सब खत्म हो चुका है और अभी हम सब प्रभु यीशु मसीह में एक है. Beloved, everybody will be rewarded according to your faith. God is not going to reward you according to how others excelled in their duty or in their faith. You keep up your faith. What is your faith? Whether the other brothers or sisters do not treat me or not in the same way, I don't care. I see them in the light of Christ. I see them as a new Christian Christ. I don't see Malayali brothers as Malayalis. I see them as brothers brought as a new creation in Christ. That is my relationship which I keep. And whether they look at me हर एक व्यक्ति को अपने विश्वास के द्वारा, विश्वास के अनुसार पुरस्कार मिलेगा. तो अभी लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं या हमारा पार्श्वभूमि क्या है, उसके अनुसार हमें पुरस्कार नहीं मिलने वाला है, लेकिन हमारा व्यक्तिगत विश्वास कैसा है उसके अनुसार हम लोगों को पुरस्कार मिलने वाला है. तो अभी हम मलयाली हो, गैर मलयाली हो, कोई भी क्यों ना हो, अभी हमारा जो न्याय है, हम परमेश्वर के सामने एक नई सृष्टि बनकर कलीसिया के रूप में खड़े होते हैं. So since the topic is open, allow me to speak 5 minutes. Later, it is getting extended, but bear with us. Please bear with us. और मेरे साथ पांच और please मेरे साथ रहिए. In verse 2, Paul is actually introducing a doctrine of what church is all about. What is the pillar of the church? What is the ground of the church? We need to understand from he knows there is a problem of sectarianism there. There was a problem of division, as Brother Jebu pointed out from verse 11. Somebody from the church, the Chloe's household, they came and told Apostle Paul that there's a division in the church. There was a problem in the church, and each people were they divided, and there was contention. Some said that we are of Apollos, or you are of Paul, we are of Peter, and we are in this way there was division taken place. Church which had initially begun with such a wonderful testimony, whose testimony was confirmed in Jesus Christ, it slowly, 3 years passed by. When Paul went back, when he came to know, he was so sad, he was furious.
But then he begins to, you know, correct them by writing very politely, addressing them first, showing them first what your calling is, you know, and showing them their position, what you are, praising them for their initial faith, how your testimony wasn't. And then he begins to correct them and shows them what the doctrine of the church is. There should not be any division. I will explain to you. और वचन दो में हम लोग देखते हैं तो वहां पे हम देखते हैं कि प्रेरित पौलुस ने जो है वो कलीसिया का जो सिद्धांत है वहां पे सिखा रहा है। प्रेरित पौलुस में हम लोगों ने देखा वचन 11 में जैसे भाई जिबू ने भी कहा करके कोरिन्थियों के कलीसिया में अलग प्रकार का विभाजन आ गया था। कुछ लोग कहने लगे मैं पौलुस की ओर से हूँ, कुछ लोग कहने लगे मैं अपोलुस की ओर से हूँ, कुछ लोग कहने लगे कि मैं प्रेरित पत्रस की ओर से हूँ, और उनके बीच में अलग अलग प्रकार का विभाजन आ गया था। तो ये कुरिन्थियों कलीसिया जो इतने अच्छे गवाही के द्वारा स्थापित हुआ था या जन्म लिया था इतने तकलीफ उठाने के बाद, इतने यातना और इतने सतावने के बाद, ये 3 साल के बाद पौलुस जब कुरिन्थियों कलीसिया छोड़ के आगे सफर करने निकलता है, यात्रा करने निकलता है, उनके अंदर अलग अलग प्रकार का विभाजन आ जाता है। और प्रेरित पौलुस यहाँ पे पूरे प्यार के साथ और नम्रता के साथ उनको समझाने आता है, समझाने के लिए यह पत्र लिखता है कि तुम अलग नहीं हो, तुम मनुष्य में अलग अलग अपने आप को विभाजित मत करो, लेकिन तुम्हारी पहचान, तुम्हारा परिचय यह है कि तुम प्रभु यीशु मसीह में बुलाए गए हो पवित्र होने के लिए, तुम्हें प्रभु यीशु मसीह में अलग किया गया है, तुम सारे के सारे जो हो वो प्रभु यीशु मसीह में हो। Amen. And you, now you are not Jew, nor Greek, you are a church of God, a new creation. How he addresses और अभी तुम ना यहूदी हो ना यूनानी हो, तुम सब जो है वो मसीह के कलीसिया हो, तुम्हारी पहचान ही यह है कि तुम मसीह की कलीसिया हो। He calls them, he calls the Corinthian church people, you know how he calls them? To the church of God. He doesn't say to the church of Apostle Paul. He didn't put his name. Today there are many churches under the name of different ministries, different men's name they attest to it. You know, Paul ministry, Paul worship ministry, Benny in ministry, this ministry, that ministry. We need to understand the ground of the church, the doctrine of the church. Here he actually is opening up the church of God, which is at Corinth. This is how he identifies the church. और यहाँ पे प्रेरित पौलुस जो है वो कलीसिया को किस प्रकार से पहचानता है या किस प्रकार से परिचय देता है, परमेश्वर की उस कलीसिया के नाम से जो कुरिन्थस में है, परमेश्वर की कलीसिया। यहाँ पे वो किसी व्यक्ति का कलीसिया नहीं है, प्रेरित पौलुस कहता नहीं है कि मेरी कलीसिया या किसी प्रेरित का कलीसिया नहीं है। आज हम देखते हैं कि अलग अलग कलीसिया अलग अलग लोगों के नीचे, अलग अलग व्यक्ति के नीचे, अलग अलग सेविकाएं के नीचे उनकी पहचान वो बन जाती है कि वो सेविकाएं की कलीसिया ही है या वो व्यक्ति की कलीसिया ही है। लेकिन प्रेरित पौलुस अध्याय वचन 2 में बहुत स्पष्ट रूप से कहता है कि कलीसिया किसकी है, परमेश्वर की उस कलीसिया जो के नाम जो कुरिन्थियों में है। कलीसिया सिर्फ परमेश्वर की है और सारी कलीसिया जो है वहां पे एकता है कि वो सारी की सारी परमेश्वर की है। Amen. So the church of God which is at Corinthians, those who are sanctified in Christ Jesus, he is telling them that all those who are sanctified in Christ Jesus, who are called to be saints, not only you people, but every other people, wherever they are, maybe in Jerusalem, maybe in Macedonia, maybe in Troas, wherever you are, whoever calls upon the name of the Lord Jesus Christ is a sanctified one, and he is a church of God at that particular locality. This is what he is trying to introduce. और यहाँ पे प्रेरित पौलुस समझाना चाहता है कि परमेश्वर की उस कलीसिया कहाँ पे, और उन सब के नाम भी जो हर जगह हमारे और अपने प्रभु यीशु मसीह के नाम की प्रार्थना करते हैं। तो ये कोई भी जगह में क्यों ना हो, शायद वो जेरूसलम में हो, शायद वो मसीडोनिया में हो, कहीं पे भी क्यों ना हो, लेकिन हर कलीसिया जो है वो परमेश्वर की है। और प्रेरित पौलुस उनको पहचान, एक पहचान दे रहा है कि तुम सारे के सारे जो हो वो परमेश्वर की कलीसिया है। Amen. So every brother, even the believers who are gathering with Peter, that particular church, they are calling the name of the Lord Jesus. They are the church of God at Jerusalem. They are sanctified ones. There should not be any division. In order to teach them not to have any division, not to have sectarianism, he is first making them realize
what church is first all about. He's bringing, trying to bring clarity. First, you understand what church is all about, to which you have joined, God has joined you in. और यहाँ पे प्रेरित पौलुस जो है वो कुरिन्थियों को समझाना चाहता है कि तुम्हारे अंदर कोई भी प्रकार का विभाजन नहीं होना चाहिए. और किस प्रकार वो समझाता है? वो इस प्रकार समझाता है कि तुम्हें प्रभु यीशु मसीह के नाम में बुलाया गया है. तुम पवित्र होने के लिए प्रभु यीशु मसीह में तुम्हें पवित्र किया गया है. तो समझा रहा है कि तुम्हारा जो बुनियाद है वो सबका एक ही है, और वो बुनियाद है प्रभु यीशु मसीह. तुम सब सारे जो अपने आप को अलग अलग विभाजित कर रहे हो, अलग अलग गुटों में अलग कर रहे हो, अलग अलग व्यक्ति के शिक्षण में अपने आप को अलग कर रहे हो, वो समझाना चाहता है कि यह है ही नहीं, एक ही शिक्षण है, एक ही गुट है, और वो है प्रभु यीशु मसीह की कलीसिया. क्योंकि हम सब जो है सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के द्वारा पवित्र किए गए हैं, पवित्र प्रभु यीशु मसीह में बुलाए गए हैं, प्रभु यीशु मसीह में अलग किए गए हैं, और हम सारे के सारे जो है परमेश्वर की, प्रभु यीशु मसीह की कलीसिया है. यही हमारी पहचान है. इट इज द चर्च ऑफ गॉड, सो डू नॉट डिवाइड योरसेल्फ बाय कॉलिंग इट इज अपोलोस, इट इज पीटर्स, इट इज सीफस, इट इज पौलोस. And do not do that, you know. So he wants you all to first understand what church is all about. तो अपने आप को अलग मत करो कि मैं पौलुस का हूँ, मैं सिपास का हूँ, मैं अपोलोस का हूँ. अपने आप को अलग मत करो. सबसे पहले वो समझाना चाहता है कि आप हो कौन, कि कलीसिया क्या है और तुम्हारी पहचान क्या है. If only today, if people understood what church was, today's generation, today's churches, there would have been no fights which we see in different churches. There would have been no corruption in different churches. All problems lying because of not understanding the church ground or doctrine properly. अगर कलीसिया का सिद्धांत को लोग समझते, आज इतना सारा विभाजन जो हम देखते, इतना सारा झगड़ा जो हम देखते, इतने सारे कलीसिया में अलग अलग प्रकार का गुट हो जाता है, अलग अलग कलीसिया टूट के अलग अलग कलीसिया बनते हैं, ये सब सारा समस्या जो है वो हल हो जाता अगर सब लोग कलीसिया का अर्थ को समझते, कलीसिया का मतलब को समझते. Satan was trying to bring division in Corinthian church because there were some Jewish brothers who were liking Peter's message. There were some brothers who were liking Cephas' message, and in this way, there was division taking place in the church. और शैतान जो है वो कोरिन्थियों के कलीसिया में विभाजन लेके आ गया. क्यों? क्योंकि कुछ यहूदी लोग जो प्रेरित पौलुस का पत्र, प्रेरित पौलुस का शिक्षण को पसंद करते थे, कुछ यहूदी लोग जो थे वो सेफास का शिक्षण को पसंद करते थे. तो इस प्रकार से शैतान ने कुरिन्थी कलीसिया में अलग अलग प्रकार का विभाजन लेकर आया था. पॉल ट्राइज टू एनकरेज देम, व्हाट आर वी, वी आर नथिंग, वी आई प्रभु उत्साहित करना पड़ा कि तुम हो कौन, तुम कुछ भी नहीं हो. तुमने हम मतलब हम कुछ भी नहीं है. अपोलोस प्लांटेड, आई वाटर्ड. मैं मेरे से गलती हुआ है, अपोलो से गलती हुआ है. नहीं नहीं ब्रदर, इसे वी आर नथिंग, इट इज गॉड, इट इज गॉड चर्च. वी आर जस्ट सर्वेंट्स. इट इज अपोलोस हु प्लांटेड, I watered. तो यहाँ पे हम कोई कुछ भी नहीं है, हम कुछ भी नहीं है यहाँ पे. यहाँ पे सारी कलीसिया जो है वो परमेश्वर की कलीसिया है. शायद अपोलोस ने कलीसिया का स्थापित किया हो, मैंने उसमें पानी डाला हो, लेकिन हम सबका पहचान यही है कि हम परमेश्वर की कलीसिया है. It is God who gives increase. और ये परमेश्वर है जो बढ़ोतरी देता है. So God may use Peter, God may use Cephas, God may use me, but it is God who gives increase. Your God's church, you understand it from that point of view. और परमेश्वर शायद पौलुस का इस्तेमाल करे, परमेश्वर शायद सेफास का इस्तेमाल करे, परमेश्वर शायद पतरस का इस्तेमाल करे, लेकिन हमें समझना है कि ये सारे इस्तेमाल करने वाला परमेश्वर है, और ये कलीसिया जो है वो परमेश्वर की है. All are sanctified ones. No one is lower. Neither apostle peoples are lower. Neither Apollos peoples are lower than Paulus people. No, Peter's people are lesser than Cephas. There's no division like that. हम सब पवित्र किए गए, कोई भी यहाँ पे छोटा या कोई भी यहाँ पे बड़ा नहीं है. जो पौलुस का शिक्षण पालता है या जो पतरस का शिक्षण पालता है वो छोटा नहीं हो जाता है. हम सारे के सारे प्रभु यीशु मसीह में बुलाए गए हैं पवित्र होने के लिए. हमारा बुलाहट सामान्य है. तो हम में से कोई भी बड़ा नहीं है, कोई भी छोटा नहीं है. The church cannot be divided on the basis of teaching like this.
और कलीसिया जो है वो विभाजित नहीं किया जा सकता है अलग अलग शिक्षण के द्वारा. In this way, we need to understand the new creation, which is church, and how we are part of it. इस प्रकार हमें नई सृष्टि को समझना है जो कलीसिया है. So, as Brother Sanjay said, universally we are part of the God's church, but locally, we at various places wherever we meet, Church of God at Corinth, Church of God at Jerusalem, Church of God at Ephesus. In this way, we identify ourselves. But we are all, because we are all Church of God primarily. और हम सब जो अपने ब्रह्मांड में एक सामान्य कलीसिया है, एक ही कलीसिया है जो मसीह का शरीर है, और हम सब अपने अपने स्थानीय जगह पे मिलते हैं. कुरिन्थियों का कलीसिया, मैसेडोनिया का कलीसिया, गलीली के कलीसिया, अलग अलग जगह में हम लोग मिलते हैं, लेकिन हम सारे के सारे पूरे ब्रह्मांड में एक ही कलीसिया है जो प्रभु यीशु मसीह का शरीर है. I believe verse 2 was written with a purpose. Paul knew the situation there, and Paul wanted to bring the spiritual error, the correct the spiritual error there first, before you know giving them the any instruction. और प्रेरित पौलुस वो हालात को वहां पे जानता था, इसीलिए उसने वो वचन 2 को लिखा था, ताकि हम अपनी समस्या को समझे और हम समझे कि हम सब जो है असल में अलग नहीं लेकिन एक है. Amen, amen. First, Amen. We need to present the vision of what church is. Then it becomes easier. Once we understand what the doctrine of the proper church is, then there will be no division or argument between us, because we all will agree. If that particular doctrine doesn't get defied, then it's fine. तो अगर हम लोगों को कलीसिया को दर्शन को समझे, हमें समझ में आए कि कलीसिया का सिद्धांत क्या है, एक बार अगर हम लोग ये बात को समझ ले तो सारे प्रकार का विभाजन वहीं पे समाप्त हो जाएगा, सारे प्रकार का भेदभाव जो है वहीं पे समाप्त हो जाएगा, क्योंकि हम ये बात को पहचानेंगे क्योंकि कलीसिया सिर्फ एक ही है. That is one reason why we our church where we are meeting in Goregaon, we cannot separate on the basis of the languages. Oh, Hindi brothers meet separately. Oh, no, Malayali brothers meet separately. We are not doing that way because we see all. New creation, one the body at Goregaon in Mumbai. और हम लोग गोरेगांव में मिलते हैं, हम लोग हमारे भाषाओं में भी लोगों का भेदभाव नहीं करते हैं, लोगों का विभाजन नहीं करते कि मलयाली भाई यहाँ पे मिलेंगे, हिंदी भाई वहाँ पे मिलेंगे. हम सारे लोग जो नई सृष्टि है प्रभु यीशु मसीह में, प्रभु यीशु मसीह में पवित्र किए गए, सारे लोग वही सामान्यता से मिलते हैं एक जगह में प्रभु यीशु मसीह के नाम में. Amen, amen, amen. Yeah, brother. So it is such a wonderful thing to understand the beauty of the universal church concept. और पूरे ब्रह्मांड की कलीसिया का सिद्धांत को समझना ये सचमुच बहुत ही सुंदर बात है. And we are such blessed people because today we have the letters of Paul to understand that. और हम लोग सचमुच धन्य लोग हैं क्योंकि हमारे पास प्रेरित पौलुस का पत्र है ये सारी बातों को समझने के लिए. Sadly, during the church, during the Corinthians' time, they do not have, they got that understanding later. They did not get in the initial times. और कोरिन्थ की कलीसिया को पहले ये समझ नहीं था. आज हमारे पास पूरा बाइबल है, हम पढ़ सकते हैं, हम समझ सकते हैं, लेकिन उनके पास ये सौभाग्य नहीं था, उनके पास पूरे पत्र नहीं थे, पूरा बाइबल नहीं था, इसीलिए बहुत गड़बड़ी थी. Even though they had all the gifts, which is required for the church, in the church to exhibit Christ, even though they had all the gifts, still if you do not have the understanding of the body of Christ, the gifts will be wasted. It's a waste to have all the gifts if you do not have the vision of the universal church. और उनके पास सारे वरदान थे, पवित्र आत्मा के सारे वरदान थे उनके पास, लेकिन अगर पूरे ब्रह्मांड का जो एक कलीसिया है, अगर उसका दर्शन, उसका समझ हमारे पास नहीं होगा, तो पवित्र आत्मा का सारा वरदान, हमारा सारा वरदान व्यर्थ है. या बिकॉज़ टुडे पीपल दे से ओ वी हैव गिव दिस गिफ्ट, यू डू नॉट हैव दैट गिफ्ट, ओ यू आर लाइक दैट चर्च, यू डू नॉट हैव दैट गिफ्ट, सो पीपल डिफरेंशिएट बेस्ड ऑन गिफ्ट्स आल्सो. और लोग जो है वो कलीसिया का विभाजन करता है परमेश्वर के वरदान के ऊपर भी. वो लोग कहते हैं कि हमारे पास पवित्र आत्मा का ये वरदान है. अच्छा, तुम्हारे कलीसिया में पवित्र आत्मा का ये वरदान नहीं है. ओके, हमारे कलीसिया में लेकिन ये वो पवित्र आत्मा का वरदान है. और अलग अलग पवित्र आत्मा के वरदान के ऊपर वो लोग कलीसिया को विभाजित करते हैं.
And this is the sad nature. This is what we are seeing right now. और ये बहुत दुख की बात है और ये हम देख रहे हैं आजकल के आज की कलीसिया में. But we need to understand that whoever is born of God, whoever has a regeneration, regenerated spirit in him, whoever is born again, they are all part of the body of the universal church. लेकिन हमें ये बात को समझना है कि हर एक व्यक्ति जिसने दोबारा जन्म लिया है, हर एक व्यक्ति जो प्रभु यीशु मसीह में पवित्र होने के लिए बुलाया गया है, हर एक व्यक्ति जो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करता है, जो नई सृष्टि है, वो सारे के सारे लोग जो है वो पूरे ब्रह्मांड के एक कलीसिया में एक हो गए हैं. Yeah, that is the beauty of the qualification for all the saints to get to be raptured. और यही हमारा गुण है सारे विश्वासियों, सारे मसीहों के लिए, कि जब प्रभु यीशु मसीह दोबारा आएगा हम सबको उठा लिया जाएगा. The qualification of rapture is that you should be born again. और उठा लिए जाने के लिए क्या गुण की जरूरत है? उसके लिए सिर्फ एक गुण की जरूरत है कि आपका दोबारा जन्म होना चाहिए. So there will be some brother in the middle who might be in Catholic only, some may be in Protestantism or some may be in Pentecost, but he still got raptured. Why? Because he is born again. और शायद कुछ भाई कैथलिक में होंगे, कुछ लोग प्रोटेस्टेंट में होंगे, कुछ लोग अलग अलग पृष्ठभूमि में से, अलग अलग इतिहास से आए हुए लोग रहेंगे, लेकिन उनको भी परमेश्वर उठा लेगा. क्यों? क्योंकि उनका दोबारा जन्म हुआ है. Also, just 2 minutes. We need to there is some difference also. We need to understand. और कुछ अलग बातें भी है, कुछ फर्क भी है जिसे हमें समझना है. मैं सिर्फ और 2 मिनट लूंगा. सम पीपल बिकॉज दे गॉट द स्मॉल लाइट ऑफ कैथलिक, दैट इज व्हाई दे स्टेड इन कैथलिक, दे कैन नॉट कम आउट ऑफ कैथलिक, बट इवन दो दे आर बोर्न अगेन दे आर स्टिल क्वालिफाइड टू बी रैप्चर्ड. और कुछ लोग, उनको थोड़ा सा ज्योति, छोटा सा ज्योति मिला कैथलिक जन्म में भी, और क्योंकि वो लोग धर्म में, वो धर्म से बाहर नहीं निकल पाते हैं, लेकिन क्योंकि उनका दोबारा जन्म हुआ है, वो लोग तैयार है, उनको वो यीशु मसीह के द्वारा उठा लिए जाते हैं. So if the Holy Spirit is giving him time and leading to come out of the Catholic system and organization, praise God, he will be highly rewarded if he comes out of that. That is another thing. और कैथलिक धर्म से अगर परमेश्वर उसे अनुग्रह दे और परमेश्वर की इच्छा हो, तो वो कैथलिक धर्म से भी बाहर निकल के आ जाएगा और प्रभु का पीछा करेगा और उसे बहुत पुरस्कार मिलेगा. लेकिन अगर प्रभु आता है तो उसे उठा जरूर लिए, परमेश्वर उसे भी उठा लेगा. बिकॉज लोकल चर्च मीन्स इट शुड नॉट बी एन ऑर्गेनाइजेशन. क्योंकि स्थानीय कलीसिया जो है वो किसी प्रकार का संस्था नहीं है. या दिस अंडरस्टैंडिंग इज नॉट देयर विद ऑल द अदर so called organization and denominations who begin their churches. और ये समझ जो है वो सारे संस्था के या सारे denomination की कलीसियाओं में नहीं है. For example, I'm just taking an example, Benny Hinn. और मैं सिर्फ एक उदाहरण ले रहा हूँ. Benny Hinn ministry. So now there are many people who are going to Benny Hinn ministries. और बहुत सारे लोग Benny Hinn ministry में जाते हैं. Now they don't know the reality of the universal church. और उनको वहाँ पे पूरे ब्रह्मांड का जो एक कलीसिया है उसकी सच्चाई के बारे में कुछ नहीं पता. सावित्री कलीसिया. सॉरी. सावित्री कलीसिया. यूनिवर्सल चर्च इज सावित्री कलीसिया. सावित्री कलीसिया. ओके. सार्वत्रिक. सार्वत्रिक कल. या या. सावित्रिक कलीसिया. तो डे. सार्वत्रिक. या या. सो यूनिव. बट सो देर मे बी सम पीपल. देर मे बी सम पीपल हु आर बोर्न अगेन in that ministry. और Benny Hinn ministry में भी कुछ लोग रहेंगे जिन्होंने दोबारा जन्म लिया रहेगा और वो सार्वत्रिक कलीसिया में एक हुए होंगे. Yeah, but we need to understand that. So when I meet a brother who is going to Benny Hinn ministry, तो मैं जब एक भाई से मिलता हूँ जो Benny Hinn ministry में जाता है, ये बात का सच्चाई मेरे अंदर होना चाहिए. हाँ, when I'm meeting this brother who goes to Benny Hinn ministry, तो मैं ये भाई से मिलता हूँ जो Benny Hinn ministry में जाता है. And through my conversation I come to know he is born again. और मेरे बातों के द्वारा मुझे समझ में आता है कि ये व्यक्ति का दोबारा जन्म हुआ है. So immediately we are brothers in Christ. तो तुरंत हम जो है प्रभु यीशु मसीह में भाई बन जाते हैं. Not because so we cannot say oh he is not my brother because he is going to Benny Hinn ministry. I cannot say that. मैं ऐसा नहीं कह सकता हूँ कि ये मेरा भाई नहीं है क्योंकि ये Benny Hinn ministry में जाता है. Yeah, this is one instance.
और ये सब एक उदाहरण है. No, we need to bear that brother because he is weak. He has got only that light. That is why he is going to many in ministry. हमें वो भाई के साथ बर्दाश्त करना है क्योंकि वो भाई के पास सिर्फ यही एक ही सच्चाई है, इसीलिए वो many in ministry में जा रहा है. Now, for example, another brother. अभी सोचिए एक और भाई है. Which is having fellowship with us. He is a part of the local church who has the proper understanding of the local church and the universal church aspects. और वो स्थानीय कलीसिया में जाता है और उसके पास पूरा दर्शन है, पूरा समझ है कलीसिया के बारे में, सार्वत्रिक कलीसिया के बारे में. फॉर एग्जाम्पल जेबू, उदाहरण के तौर पे जेबू. बट वॉट हैपेंस इज बिकॉज ऑफ फेम एंड बिकॉज ऑफ फॉर्चून आई एम थ्रोइंग दैट आई एम डिस्कार्डिंग दैट अंडरस्टैंडिंग ऑफ द यूनिवर्सल चर्च एंड लोकल चर्च एंड इफ आई जॉइन बेनिन मिनिस्ट्रीज व्हाट आई एम डूइंग आई एम डाउनग्रेडिंग माई सेल्फ. अगर मैं सार्वजनिक कलीसिया की समझने के बाद भी अपने आप को बेनिन मिनिस्ट्री में जाके एक करता हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ असल में? मैं अपनी सच्चाई को नीचे गिरा रहा हूँ, अपना सच्चाई का स्तर को नीचे गिरा रहा हूँ. And that is actually a way of insulting God because when I came to know this truth, I am living that truth and I am going and joining a denomination. That is a sad part for me. और ये परमेश्वर का अपमान करने के बराबर है क्योंकि ये सच्चाई को समझने के बाद भी मैं अपने आप को एक डिनोमिनेशन कलीसिया में एक करता हूँ, शामिल करता हूँ. ये परमेश्वर को नीचे गिराने के परमेश्वर का सत्य को नीचे गिराने के बराबर है. You know what Jesus said in Matthew chapter 13? I'm not taking the scripture, just upar, just telling that. अध्याय 13 में प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? He says that blessed are you because you have got so much that God is revealing you the mysteries of the kingdom of God. कि धन्य है वो क्योंकि परमेश्वर अपना अपना राज्य का रहस्य तुम्हारे सामने खोल रहा है. Matthew chapter 13 verse 11, when we read, we can understand that. मती का अध्याय 13 वचन 11 अगर हम पढ़ेंगे तो हमें समझ में आएगा. तो एज अ बिलीवर इन क्राइस्ट माय जॉब इज दैट व्हेन आई गेट द प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग एंड द नॉलेज ऑफ द यूनिवर्सल चर्च एंड द लोकल चर्च माय जॉब इज टू सीक मोर ऑफ द मिस्ट्रीज ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड एंड ग्रो इन क्राइस्ट नॉट टू गो डाउनवर्ड्स. और मुझे जब स्थानीय कलीसिया और सार्वत्रिक कलीसिया के बारे में सच्चाई मालूम पड़ता है तो मेरा काम है कि मैं ये रहस्य में, ये सच्चाई में और बढ़ू और बढ़ता रहो. अभी मैं अपने आप को नीचे नहीं कर सकता हूँ, मुझे ये सच्चाई में और बढ़ते जाना है. Because my calling is up towards upward, I should not go back or down. और क्योंकि मेरी बुलाहट जो है वो ऊंची है, मेरी बुलाहट ऊपर जाने के लिए है, मैं yeah. नीचे नहीं जा सकता हूँ. Yeah, but that can be, but I can excuse, to, we can excuse the first brother. Who is bonded in Benihin ministry because he was born again in that ministry only. He did not get that higher light. लेकिन मैं जब एक भाई से मिलता हूँ जो Benihin ministry में हो, मैं उसको माफ कर सकता हूँ क्योंकि उसे उतना ही उजाला मिला है. उसका दुबारा जन्म Benihin ministry में ही हुआ है. But I cannot forgive that brother who got all that revelation. Forgive in the sense we have to bear and pray for them, but we need to understand that it is unwise. It is not. A smart thing to yeah, when we have got the higher light and go back to the lower light. और हमें ये बात को समझना है कि जिसे बड़ी ज्योति मिली है वो बड़ी ज्योति को छोड़कर छोटी ज्योति के पास चला जाता है. अगर हम लोगों को वो सच्चाई, वो प्रकटीकरण मिल चुका है तो ये बहुत ही मूर्खता होगा कि हम उसको छोड़कर छोटे सच्चाई की ओर जाए. Today people because they have some feud, they have some problem with some brothers, immediately what they do, they leave the church and they start their own church. और आज हम देखते हैं कि कुछ भाइयों के साथ हमें कुछ भाइयों के साथ समस्या होता है, तो भाई क्या करता है? वो कलीसिया को छोड़कर अपना खुद का कलीसिया खोल देता है. There will be some doctrinal issues. What he will do? He will immediately leave the church and he will start his own church. और कुछ सिद्धांत में भेदभाव हो गया, तो क्या करता है? वो कलीसिया छोड़कर अपना खुद का कलीसिया चालू कर देता है. That is not the reality. That means that person has not understood the reality of the universal church concept and being part and representative in the local church. और उसका अर्थ है कि वो भाई को सार्वत्रिक कलीसिया की सच्चाई के बारे में पता ही नहीं है. उसे पता ही नहीं है क्योंकि स्थानीय कलीसिया में ही मुझे रहना है. Yeah. So no matter. So when we gather in the local church and if all the brothers there in one accord know that we are part of the universal church, this basic understanding we have. We should never leave the church.
और अगर हम भाई जो स्थानीय कलीसिया में मिलते हैं, अगर हमारे पास ये बात का समझ है कि हम सारे लोग जो स्थानीय कलीसिया में मिलते हैं असल में सार्वत्रिक कलीसिया का हिस्सा है, तो हमें ये सच्चाई को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। So may the Lord give us grace and more wisdom to understand the reality of the universal church and local church concept. प्रभु हमें और अनुग्रह दे ताकि हम ये सच्चाई को जो सार्वत्रिक कलीसिया और स्थानीय कलीसिया का है उस बात को समझे। As we are going to all the next verses, we will go in more deeper about the division and the faction and sectarianism that is happening in Corinthian church. और जैसे हम आगे और पढ़ेंगे, हम सीखेंगे जो कलीसिया में कोरिन्थियों कलीसिया में अलग अलग प्रकार का विभाजन था, अलग अलग प्रकार का भेदभाव था, वो किस प्रकार सुलझा। Yes, praise the Lord. And also one thing, Jebu, is that many of these people who are starting their own churches, they're calling it home churches. And like in Vasai itself, because, you know, I have seen and I know many, at least in my context, there are 6 to 7 people who are just gathering in their homes because they have some problem with the local church, the mainstream church. Yeah. And that is common. Yeah, and this has become so common nowadays, very, very common. Like just 2 or 3 families, they are gathering and saying that we are a home church. So that, because of that also, na, this that proper understanding of the word of God is not there. So we also, those who know the higher light, we have the responsibility also. The Lord is showing us. Because when we know that, it is a responsibility. yes, definitely. When we meet, actually, I meet many people. They say, "Kunsa church mein jata hai? Tera church ka naam kya hai?" When people ask that, "Tu kunsa church mein jata?" That itself means they don't know the understanding. Because kunsa church punch mein, there is only one church, the universal. We are all part. Whoever is born again, they are all part of the universal church. Wo kunsa church bol hi nahi sakta. Exactly. So but we have that responsibility. This is a sad condition that many people, they don't know this reality. Yeah. We have that responsibility to, you know, to share this truth with them. Yes. These last days especially. Hamara gawahi yehi hai ki hum log kaunsa, hamara kalisha kaunsa hai? Hum log Prabhu ki kalisha mein hai, jo Mumbai mein ikhatta hokar milta hai. That is the testimony that we give. Yeah. And on whichever location that we are gathering, that is how we say. We are part of the church of God. Where but we gather in Nasik or Mumbai or Vasai or anywhere. Any questions, brothers? Or else we can wind up. Aaj khali ek hi verse hua, verse 2 hi hua khali. No, but it was really wonderful. I think so. Yeah. Even I believe so. Yeah.